दोस्तों, अगर आप भी गर्मा गर्म तवों को नल के नीचे धोने डालते हैं तो हो जाइए सावधान और जरा रुक जाइए। आप कभी भी गर्मा गर्म तवों के ऊपर पानी मत डालिए, ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा हानिकारक हो सकता है। इस वीडियो में मैं आपको विस्तार में बताऊंगा कि क्यों गर्मा गर्म तवों में पानी कभी भी नहीं डालना चाहिए। तो चलिए बिना देरी किए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। पर उससे पहले दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप ये वीडियो कौन से सिटी या गाँव से देख रहे हैं, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा ताकि मैं आपको थैंक्स कर सकूँ। हमारा पिछला वीडियो का थैंक जाता है अरविंद जी को नागपुर से, पवन जी को नेपाल से और सुनीता जी को इंदौर से। दोस्तों, आप देखते होंगे कि जब भी हम तवों के ऊपर कुछ भी बनाते हैं या रोटी ब्रेड कुछ भी सेकते हैं, उसके बाद घर की महिलाएं जैसे ही अपना काम खत्म कर लेती है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ये ब्रेड बिल्कुल अच्छे से सेक चुकी है और हमारा काम खत्म हो चुका है, तो घर की महिलाएं क्या करती है, झटपट तवों को पानी के नीचे या फिर नलके के नीचे छोड़ देती है ताकि ये जले नहीं।